गाइस एंड अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग। तो आज मैं गेम अनबॉक्सिंग वीडियो करने जा रहा हूँ। एक गेमिंग कीबोर्ड है जिसका नाम है 8 लाइक स्ट्राइक गेमिंग कीबोर्ड और इसका मॉडल का नाम है B188। तो पहले इसकी हम लोग एबिलिटीज़ देख लेते हैं। डबल सिक्योर वाटर रेजिस्टेंस है, 8 सिलिकॉन कीज़ है, नियॉन गियर सिस्टम है और गेम मोड है। पहले आपको इसको डिफाइन कर देता हूँ। डबल सिक्योर वाटर रेजिस्टेंस यानी आप कुछ लोगों के पसीना आते हैं ना, तो इन कीज़ पर वो नहीं आएगा, यानी आप ना आराम से रिलैक्स होकर खेल सकते हैं। और 8 सिलिकॉन की कैप्स का मतलब है, यानी जब मैं ओपन करूँगा ना तो आपको डिफाइन कर दूँगा सही से। तो हमें ये नियॉन गियर आप समझ लीजिए, जो RGB लाइटिंग है ना, ये सब कुछ संभालता है। और ये है गेम मोड। जैसे आप लोगों ने कभी नोट करो कि आप शिफ्ट दबाओगे, बार बार शिफ्ट दबाते रहते हो गेम में लगातार एक ही पॉइंट पे, तो एक एरर रहता है शिफ्ट का। अगर आपको इनसे बचना है बैकग्राउंड, क्योंकि ना कीज बैकग्राउंड में भी काम कर रही थी, आप दबाओगे FN+F8 तो ये ना की बैकग्राउंड में काम करना बंद कर देंगे। सही है। तो आपको ये इसके सॉफ्टवेयर के बारे में बताया हुआ है। इसका सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड कर सकते हैं ब्लडी की साइट से। तो अब मैं आपको इसका दूसरा दिखा देता हूँ पार्ट। लाइट स्पीड की रिस्पॉन्स, यानी समझ लें ये जो ऑरेंज कलर की कीज़ है, सिर्फ इनका 0.2 ms, आप समझ सकते हैं 0.2 ms का रिस्पॉन्स है इन लोगों का। सही है। सिर्फ इनका है 8 सिलिकॉन की कैप्स और 0 लैग ms फास्टर है, एक एक्यूरेट 30% फास्टर और नो डबल किल। इसको आप छोड़ दें। तो पहले अब आपको उसकी मेन चीज़ बता देता हूँ, वर्ल्ड फास्टेस्ट की रिस्पॉन्स, यानी समझ रहे ना, इसका जो लाइट स्पीड लिखा हुआ है 0.2 ms जैसे लिखा हुआ होगा इधर, ये देखें लिखा हुआ है की रिस्पॉन्स। आप अगर आप चाहिए तो पढ़ के वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं इसको। तो अब मैं आपको प्लग इन कर देता हूँ और आपको अनबॉक्स कर लेता हूँ। यानी गाइस ये इसमें मिला था, सिर्फ इसमें पैक होकर आया, बाकी कुछ भी नहीं अंदर, तो फ़ायदा नहीं दिखाने का। तो अब मैं आपको उसकी मेन चीज़ दिखा देता हूँ। अब देखें, थोड़ा सा फोकस करता हूँ, फोकस हुआ, ये आपको डॉट डॉट दिख रहे हैं थोड़े से, तो यानी ये ग्रिप की बहुत टायर्ड, यानी तो थोड़ी चिकनी होती है कीज़, आपका ना हाथ थोड़ा स्लिप होता है। तो पर इसमें थोड़ा डॉट डॉट बनाना ताकि ग्रिप हो। और दूसरी बात आपको एक मेन चीज़ दिखाता हूँ, आपको उसकी साउंड आ रही है, ऐसी साउंड नहीं आएगी, क्योंकि इसका बहुत तेज़ रिस्पॉन्स है। मैंने आपको बताया था 0.2 ms का रिस्पॉन्स है, जिसकी वजह से ऐसी आवाज़ आती है और बहुत तेज़ इसका ना रिस्पॉन्स टाइम है। तो अब मैं इसको RGB को नज़र डालती हूँ, जो कि सबका फेवरेट होता है, क्योंकि लाइटनिंग बहुत अच्छी लगती है हर किसी को। तो अब मैं आपको बता दबाना है FN+F12 थोड़ा सा दबाना है, तो ना ये यानी मोड चेंज करेगा। देखें अभी ये इस मोड पे ना सारी लाइटनिंग शो हो रही है। इसमें 3 लाइट होती हैं, ब्लू, लाइट ब्लू और ग्रीन। तो अब मैं आपको देखें, अब दबाऊंगा, बंद हो गई। अब सिर्फ ये ना हल्की हल्की ब्रीदिंग लेगी, एक कलर को ब्रीदिंग लेगी। अब ये ना सिर्फ रुक जाएगा। अब अगर आपको इस पर चेंज करनी है तो आप दबाओ FN+ ये वाला कलर। सही है। अब ये ब्लू हो गई। अब ब्लू पे भी आप ऐसा कर सकते हो कि ये होगा, ये हो रहा है, ये चेंज हो रहा है। अब इस पर पूरी बंद होगा, इस पर ब्रीदिंग हो रही है। और अगर आपको उस पर चेंज करना, अब ग्रीन आ जाएगा, ग्रीन कलर आ गया जैसे आप देख सकते हैं। तो और अगर आपको एक और इसमें अच्छा है, अगर आपको ब्राइटनेस हल्की करनी है तो आप इससे हल्की कर सकते हो, इससे बहुत हल्की कर सकते हो और हल्की हो गई। तो आपको बढ़ानी तो उससे बढ़ा सकते हो, फुल बढ़ा सकते हो, फुल बढ़ा दी खुद बहुत बढ़िया। तो आप ये देख सकते हैं इसकी कलरिंग। और आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ, ये जो आप देख रहे हैं लाइटनिंग कितनी ब्राइट, ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है इसकी, पता नहीं क्यों, पर लाइट इसकी बड़ी अच्छी लगती है। और आपको और ये डाउनलोड, अब आप लोग बोलेंगे ये क्या चीज़ है, देखिए ये नमलॉग होती है, जिसको ना नमलॉग लिखा नहीं 1, इसको 1A और डाउनलोड कीजिए। बताता हूँ क्यों, क्योंकि जब आप इसका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे ना, सॉफ्टवेयर, तो उसको आप ये दिखाएगा GA1, यानी समझ लें ये A होता है कैप्स लॉक और ये 1 होता है नमलॉग। ओके। और ये जो डाउनलोड का होता है ऐसी स्क्रॉल प्रिंट होता है, यार मुझे पूरा नाम नहीं पता, नहीं स्क्रॉल प्रिंट नहीं, पता नहीं कोई और सा होता है। आप इसको दबाएंगे तो ये ऑन हो जाएगा, ये ऑन हो जाएगा, ये ऑन हो जाएगा। और ये गेम मोड जो मैं आपको बता रहा था, आपको उसके लिए जब अगर आपको परेशान नहीं होना तो आपको दबा दें, यानी अगर आप तंग हो रहे हैं शिफ्ट की वजह से, आप दबा सकते हैं FN+F8, तो ये गेम मोड ऑन हो जाएगा। और अगर आपको देखें, अगर आप भूल गए ना कैप्स लॉक ऑन करके, तो उस पर दिखेगा। अभी मैंने वो ऑन करा था ना गेम मोड, तो ये है। अब मैं कैप्स लॉक ऑन करूँगा, ये शो करेगा। अब मैं वो डाउनलोड वाला बटन ऑन करूँगा और बंद ऑन करूँगा, तो ये शो होगा। और इंपॉर्टेंट चीज़ है, जैसे आप ये देख रहे हैं, ये ब्लू हो रहा है यहाँ पे, तो ये ब्लू है। अब आप कलर चेंज करते हैं, जैसे मैं ग्रीन करता हूँ तो यहाँ पे ग्रीन शो होगी। और एक और कलर होता है इसका लाइट ब्लू, हम लाइट ब्लू कर लेते हैं। अब लाइट ब्लू करूँगा तो लाइट ब्लू शो होगी। अब ये भी इसकी एक अच्छी चीज़ लगती है, क्योंकि आपको पता होता है लाइटनिंग उसकी। और अगर आप कोई चीज़ यानी ऑन करके भूल गए हो और ऑन करके भूल गए तो आपको रिमाइंड कर देती है। ये इसका एक यानी अच्छा फंक्शन है इसमें चक्कर है। और मैं आपको थोड़ा सा इसका सॉफ्टवेयर खोल के दिखा देता हूँ ताकि आपको सही से डिफाइन हो क्या क्या चीज़ें हैं।
तो ओपन कर लेते हैं, ये ओपन हो गया। अब मैं बाकी चीज़ें ऑफ कर देता हूँ इसकी। और ये अभी गेम मोड आप लोग फालतू में ऑन नहीं कर रखा, गेम में सिर्फ गेम में ही काम करेगा, क्योंकि आपको गेम में ही तो गेम के लिए हैं सारे। अब जैसे अब मैं आपको दिखा दूँ उसमें क्या क्या है। अल्ट्रा कोर है, बटन्स हैं, बटन्स का आपको जो भी करना है करें। और ये है सुपर कॉम्बो और अबाउट है, इसमें जो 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 लिखा हुआ है सही है। तो आपको मैं इसके ब्लडी की साइट की वेबसाइट की लिंक दे दूँगा मैंने। और अब मैं इसकी ना परफॉर्मेंस की बात कर लेता हूँ। देखिए ये बड़ी लो बजट में अगर आपको अपना पीसी बनवाना है तो ये काम आएगा। ये कम प्राइस है, पर आपको मैं बता दूँ, मैं दोबारा बता रहा हूँ, बहुत टाइट इसकी परफॉर्मेंस है, यानी मैं पूरे से सेटिस्फाई हूँ। ओके, तो क्योंकि आपको देखें आपको ये 0.2 ms की आपको रिस्पॉन्स मिल रहा है। एक और हाँ, एक और बात बता दूँ, ये जो दूसरे कीबोर्ड होते हैं ना, ऐसी एक मिनट, दूसरे कीबोर्ड होते हैं उनमें RGB नहीं होती, उनमें ना सिर्फ लाइट स्टिल रहती है, आप इस लाइट चेंज कर सकते हो। इसमें एक और फंक्शन है, ये देखें, अब लाइटिंग चेंज करने वाला, एक मिनट, ये देखें, ये देखें लाइटनिंग चेंज करने वाला, इसको कहते हैं RGB, जो कि इस प्राइस के कीबोर्ड पे नहीं होती। सही है, ये इसके साथ तो एक तो RGB है, उसके साथ आपको ये मिल जाएगा, ये 0.2 ms, और ऊपर से आपको सॉफ्टवेयर भी है। इसमें बहुत कम कीबोर्ड्स में होता है सॉफ्टवेयर, इसमें सॉफ्टवेयर भी आपका। और मैं आपको यानी बता दूं, क्योंकि अगर गेम में ना ज़्यादातर लोगों को तेज़ खेलते हैं ना, तो उस पर ज़रूरत पड़ती है, तो बहुत अच्छा है कीबोर्ड। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर रेटिंग देना चाहूँ तो मैं इसको 10 में से 9.5 दूंगा, क्योंकि बहुत ज़बरदस्त कीबोर्ड है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप बाय करें। तो भाई जितनी भी मैंने आप बता रहा हूँ, वीडियो थोड़ी शॉर्ट हो सकती है, जितनी भी एबिलिटीज़ थी मैंने आपको बता दी है इसमें। तो अल्लाह हाफिज़। और हाँ, एक और बात, आप तो ऐसे ही जा रहे हैं, क्यों भाई क्यों जा रहे हो? तो पहली बात आपको लाइक करनी है, पसंद नहीं आते डिसलाइक कर दो, सब्सक्राइब करना है सब्सक्राइब करो, वैसे सब्सक्राइब कर देना यार प्लीज़, और कमेंट भी कर देना। अगर आपको कोई बाय करना है, कुछ पूछना है तो कमेंट में कर दिया करें, कमेंट कर दिया करें। मैं हर वक्त ऑनलाइन रहता हूँ, ज़्यादातर मैं आपको कमेंट का जवाब ज़रूर दूँगा। सही, Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.